तो पहन छह स्थान जहाँ पर हम पशु पक्षी को देखने जाते हैं तो जवाब चिड़ियाघर बीजो प्रश्न खाली जगह की गर्दन लंबी नहीं होती है तो तेनो से हाथी बीजो प्रश्न छे हम सवारी नहीं कर सकते है तो तेनो जवाब थे शेर चौथो प्रश्न छे गेंडे की नाक पर खाली जगह होता है तो आज जवाब सिंग पांचवा प्रश्न है इनमें से अलग जोड़ पहचानिए तो जवाब अगर प्रश्न नंबर प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो पहला प्रश्न किसका मुंह काला और पूंछ लंबी होती है तो लंगूर का मुंह काला और पूंछ लंबी होती है बीजो प्रश्न है बाड़े में धीरे धीरे कौन टहल रहा था तो जवाब थसे बाड़े में धीरे धीरे जिराफ टहल रहा था तीजो प्रश्न छे गीता ने चलते हुए कछुए को देखकर पत्थर चल रहा है ऐसा क्यों कहा तो क्योंकि कछुए के ऊपर जो ढाल का कवच होता है वह पत्थर जैसा लगता है चौथो तो प्रश्न आपने देखे हुए पक्षियों के नाम लिखिए मोर तोता कौवा कबूतर चिड़िया बतख आदि पक्षी देखे है पांचवा प्रश्न छे पालतू प्राणियों के नाम लिखिए गाय भैंस बकरी बैल घोड़ा कुत्ता बिल्ली आदि पालतू प्राणी है छठो प्रश्न जंगली प्राणियों के नाम लिखिए। बाघ शेर हिरण हिण जीरा जंगली प्राणी हैं। आगे प्रश्न नंबर तीन निम्नलिखित शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए तो पहले जवाब चिड़िया जामुन पतंग बतख हरियल बीजाનો જવાબ થશે અંબર ઉલ્લુ છાતા જીરા તીર બીજાનો જવાબ થશે કંગન કનક કૂક કૃષિ ક્યા ચોથાનો જવાબ થશે અંગ અનાજ ઇનામ ઋષિ ઔષધ પ્રશ્ન નંબર 4 નિમનલખિત સંયુક્ત અક્ષરો સે बने શબ્દો કો लिखिए श क्षमा क्षत्रिय क्षार क्षितिज चोक ज्ञ अज्ञान જ્ઞાન જ્ઞાની વિજ્ઞાન જ્ઞાતિ ક્ર ત્રિવેણી ત્રિનેત્ર ત્રિપુરા ત્રિદેવ ત્રિશૂલિશ્રમ શ્રમિક શ્રમ શ્રવ શ્રી ક્રૂર સક્રિય દ્ર સમુદ્ર દ્રશ્ય દ્રષ્ટિ કેન્દ્ર ઇન્દ્ર દ્વ દ્વારા દ્વાર દ્વિજ દ્વારિકા દ્વંદ સિદ્ધિ सिद्ध रिद्धि युद्ध बुद्ध विद्यार्थी विद्या, वाद्य साध्य उत्तम महत्तम, सर्वोत्तम सत्तर उत्तर प्रश्न पांच है उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्दों की जगह उचित शब्द रखकर वाक्य फिर से लिखिए उदाहरण पेड़ पर बंदर लटक रहा है पेड़ पर बंदर या लटक रही है पहला है जंगल में ऊंट घूम रहा है तो जंगल में ऊंट नहीं घूम रही है दूसरा है झाड़ी के पीछे शेर दिखाई दिया तो झाड़ी के पीछे शेरनी दिखाई दी तीसरा है हाथी सुन से पानी पी रहा है तो नहीं सुन से पानी पी रही है चौथा है आंगन में कुतिया सो रही है तो आंगन में कुत्ता सो रहा है पांचवा है मोरनी पंख फैलाकर नाच रही है तो मोर पंख फैलाकर नाच रहा है प्रश्न 6 पशु पक्षियों को चिड़ियाघर में रखना चाहिए या मुक्त रखना चाहिए क्यों अपनी राय लिखिए तो मेरा मानना है कि पशु पक्षियों को मुक्त रखना चाहिए क्योंकि उन्हें चिड़ियाघर में रखने से उनकी आजादी छीन जाती है चिड़ियाघर में उन्हें अच्छे से खाना पीना मिलता है और अच्छी देखभाल की जाती है लेकिन सभी को अपनी स्वतंत्रता अच्छी लगती है खुली हवा में घूमना फिरना अच्छा लगता है। पिंजरों में रहने से वे अस्वस्थ भी हो सकते हैं प्रश्न साथ है वर्णन अपने शब्दों में लिखिए तो यह एक बगीचे का चित्र है पेड़ पर एक बंदर दिखाई दे रहा है पेड़ पर कई प्रकार के पक्षी भी है और उनके घोंसले भी है नीचे जमीन पर एक लड़का बैठा है और उसके पास एक बिल्ली तथा एक कुत्ता आराम कर रहे हैं। चित्र में कुछ पक्षी दाना खा पक्षियों के लिए पीने का पानी भी रखा गया है पेड़ के पास में एक गिलहरी बैठी हुई है और वह कुछ खा रही है एक पक्षी पानी में नहा रहा है यहाँ सब खुश दिखाई तो वीडियो गमे होए? तो वीडियो ने लाइक शेयर और सब्सक्राइब करवा भूलता नहीं